हे फ्रेंड्स, आज मैं अनबॉक्स करने वाली हूँ कुछ स्टेशनरी की चीज़ें और कुछ खेलने की चीज़ें। तो चलो उनको अनबॉक्स करते हैं। तो फर्स्ट है ये डिस्पेंसर एंड टेप, जिसके ये जो टेप है ना, क्लियर टेप है और इसके 3 पीसेस मीन से 1 और 2 और ये 3 टेप। और इसके अंदर है ना ये डिस्पेंसर भी आता है, तो हम टेप को इजीली में तब कट कर सकते हैं। तो चलो हमको अनबॉक्स करते हैं। चलो ओपन करते हैं। फर्स्ट है ये इसका जो कलर है ना ट्रांसपेरेंट है और ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा, बहुत। चलो अब हम इसके 3 पीसेस को, ये ऐसे हैंड और ये इसके टेप, सिर्फ 1 टेप और ये 2 टेप। तो चलो इसको एक बार यूज़ करके भी देख लेते हैं। चलो फ्रेंड्स, अब हम इसको टेप कट करते हैं। तो बहुत इजीली भी कट हो रही है, चिपका देता है। अभी तो किसी काम का नहीं है, इसलिए तो इसे साइड में रख देता हूँ। नेक्स्ट चीज़ है ये स्पिनर। चलो इसको ओपन करते हैं अब। स्पिनर तो बहुत ही अच्छा है। तो कुछ दूसरी चीज़ ओपन करते हैं। चीज़ दिस जिपर पाउच। तो फ्रेंड्स, जिपर पाउच है, इसका मतलब इसमें जिप है, जिससे अपन इसे ओपन करेंगे इसके अंदर कुछ चीज़ें थिंग्स डाल सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल मैं इसको हटा देती हूँ। फ्रेंड्स, अब हम इसके अंदर स्पिनर रख देते हैं, टेप्स रख देते हैं, तो अंदर डाल देते हैं। अब ये फ्रेंड्स हमने अंदर रख दिया है। और भी चीज़ें डाल सकते हैं, ये पेंसिल पाउच भी हो सकता है, बट मैं इसके अंदर सिर्फ स्टेशनरी रखूँगी क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक पेंसिल बॉक्स है, इसलिए साइड में रख देते हैं। नेक्स्ट ओपन करते हैं। तो हमारे पास सिर्फ ये सारी चीज़ें हैं, जिसमें से मैं अब ओपन करूँगी ये। फ्रेंड्स, ये तो आपको पता ही है, ये अप्सरा का लेज़र है, अप्सरा कंपनी का। और इसको इरेज करके भी बताऊँ, फ्रेंड्स इतना टाइम तो वेस्ट कर नहीं सकते। इससे अच्छा मैं आपको इसके फंक्शन से ये क्या लिखा हुआ है अभी तो वही बता देती हूँ। अप्सरा नॉन डस्ट इरेजर, MRP ₹15 पर पाउच है, पर पाउच। तो इसकी ₹15 की MRP है। तो इसमें क्या करूँ, रख देते हैं। अब देखते हैं इन दोनों में से किसे ओपन करूँगी। इसे फ्रेंड्स, ये डॉम्स की ट्रायंगल शेप्ड पेंसिल, एक्स्ट्रा डार्क। इसके अंदर बहुत सारे कलर्स हैं, जैसे आप ये देख सकते हो। ये ब्लू है, मैं तो ब्लू ही चूज़ करूँगा। आई लव ब्लू, रेड ऑल्सो, और येलो, रेड, ब्लू, पिंक। इसके अंदर 1 इरेजर और 1 शार्पनर भी है। तो चलो देखते हैं या नहीं, इसमें सच में है। और वैसे भी हर एक पेंसिल में तो ये होता ही है, एक इरेजर, एक शार्पनर और ये एक डॉम्स का पेंसिल भी शो कर देती हूँ। ये है रेड कलर की पेंसिल, इसके लास्ट में कुछ स्माइलीज बनी हुई है और इधर लिखा हुआ है डार्क HB2। रख देते हैं। फुल पेपर्स A4 साइज के, इसमें एक ही कलर, मतलब इसमें एक इंडिविजुअल कलर की सिर्फ 3 शीट्स आती है।